जिस ट्रैक्टर में आपका वाटर सेपरेटर नहीं होता है, उस ट्रैक्टर में आपको पानी कैसे निकालना है। सबसे पहले आपको ये कनेक्टर निकालना है। उसके बाद क्या करना है, आपको ये जो है इसको घुमाना है। जब घुमाओगे तो ये जो पाइप आप देख रहे हो, यहाँ से आपका पानी बाहर निकल जाएगा। अगर इसमें पानी आएगा तो डैशबोर्ड के ऊपर जो स्टॉप लाइट है वो कंटिन्यू ब्लिंक होगा और आपका आरपीएम 1700-1500 के ऊपर नहीं जाएगा। थैंक यू दोस्तों। वीडियो सही लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।